ओडिशा 365 को आपण समस्त को स्वागत और अभिनंदन। यार वैद्यशाला कार्यक्रम रे आमे प्रकृति द्वारा प्रदत्त अनेक वृक्षलतार औषधीय गुण तथा यार प्रस्तुति संपर्क में पर्यायक्रमे आलोचना करिवा। प्राणी जगत सृष्टि करिया पूर्वरु भगवान उद्भिद जगत को सृष्टि करथिले। कारण उद्भिद जगतरु खाद्य पदार्थ बासगृह वस्त्र ये समस्त प्राणी जगत को प्राप्य होता है। एणु छुआ जन्म होगा पूर्वरु मार स्तन को जे भली क्षीर आपे आसी जाई थाए सेही भली प्राणी जगत सृष्टि करिया पूर्वरु भगवान प्रथमे उद्भिद जगत को सृष्टि कले एवं यही उद्भिद जगत रे अनेक चमत्कारिता वृक्षलता सबू रही। यह सेवन करने द्वारा मनीष दीर्घजीवी हो पारिबो। हेउथिला मध्य 2000 वर्ष पूर्वरु महर्षि चरक सुश्रुत बाग्भट एमाने केवल औषधि संपर्क में वर्णना करछिन ता नुहे, विभिन्न सर्जरी बा शल्य विषयक ज्ञान मध्य आम मानकु दे जाइछंती, जहाँकि परवर्ती समय रे भारतरु अधिकांश मात्रा रे विलुप्त हो जाइछि। आमे एही कार्यक्रम माध्यम रे प्रथमे आम बाड़ी बगीचा रे थिबा तुलसी गछ संपर्क में आलोचना करिवा। ए तुलसी गछटी मनीष समाज पई बहुत उपकारी गछ। यार वैज्ञानिक उद्भिद विज्ञान मतरे अनेक भेद थिले मध्य आमे साधारणतः दुई प्रकार तुलसी नित्य नैमित्तिक व्यवहार रे देखि थाउ। से दुईटी हला श्वेत तुलसी और कृष्ण तुलसी। श्वेत तुलसी अपेक्षा कृष्ण तुलसी अत्यंत हितकर होता है एवं यह गुण रे मध्य अधिक कार्य संपन्न होता है। यह तुलसी सुरसा अपेत राक्षसी इत्यादि संस्कृत रे अनेक प्रकार कहा जाय थाए। उद्भिद विज्ञान रे यह ओसिमम सांक्टम कहा जाए। ये तुलसीर रस होची कटु, गुण होची लघु रुक्ष तीक्ष्ण, विपाक होची कटु एवं बीर्य उष्ण। एणु यह कफ और बात सामक। कफ और बात सामक अर्थ शरीर भितर जेते प्रकार कफज व्याधि यथा थंडा सर्दी शिरशूल अर्दित पिन्नस ये समस्त व्याधि रे तुलसी अत्यंत हितकर। प्रत्येक दिन एणु आमर सनातन परंपरा रे प्रत्येक देवालय रे विशेषकर विष्णु मंदिर मानक भोग ठारू आरंभ करी समस्त क्रिया रे तुलसीर व्यवहार होता है। मनीषर जन्म ठारू मृत्यु पर्यंत तुलसी पत्र समस्त काम रे लगी थाए। एणु तुलसी सनातन परंपरा रे एक प्रमुख वृक्ष एवं यह प्रत्येक दिन दुआर आगरे रखा जाई पूजा करा जाई अछि। ए तुलसी रु आमे अनेक प्रकार औषध प्रस्तुत करिथाउ। यथा तुलसीर रस सह महू जदि थरके गोटे चामच तुलसी रस गोटे चामच महू दिन में 2 थर जड़े सेवन करिवो
तेबे कौनसी प्रकार कफ जनित व्याधि बा ऊर्ध्व जतृगत व्याधि जहाँ को कि बेकठारू मुंड पर्यंत समस्त प्रकार व्याधि रे यह अत्यंत उपकार होता है एवं यह शरीर में मध्य प्रतिरोधक क्षमता सृष्टि करे। प्रत्येक दिन जदि जड़े सकाळु तुलसी पत्र गोलमरीच अदा सिझे करी थरेके गोटे कप लेखे सकाळ एवं संध्यारे जड़े पीब तेबे ताहार कौन प्रकार कफजनित व्याधि रहिबो नाही एवं शरीर में इओसिनोफिल जदि वृद्धि पाई बा ESR वृद्धि पाई एगुड़िक मध्य धीरे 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 कमिजिवो। शरीर गुरुता ओजन कमिजिवो एवं तुलसी अत्यंत शुक्र स्तंभक एवं शुक्र निर्मापक मध्य। शुक्र जनित व्याधि मानकर मध्य तुलसी पत्र रस आम खाई परिया। तुलसी मूल चेर को सिझेकी दिन में 2 थर आम पी परिया। यह द्वारा मनीषर समस्त धातु रस ठारू आरंभ कर शुक्र पर्यंत समस्त धातु स्थिर रहे, बुद्धि विमल रहे एवं चित्त चांचल्य मध्य दूर हुए। एणु तुलसी को सनातन परंपरा एक प्रमुख स्थान दि जाई अछि। यही कार्यक्रम रे आपण मानकु विशेष अनुरोध हेउछि जे जदि ए सब विषय कहार किछि बुझिबारे असुविधा हुए बा कौनसी संदेह सृष्टि हुए ताहले आमको लिखित आकार रे जणेले आमे परवर्ती काल रे ताहार संशोधन करिवु एवं पुनर्बार ता उपरे विशेष कार्यक्रम रे आलोचना करी आपण मानकर भ्रम दूर करिवु एवं जो जो तथ्य छाड़ी जाइछु आवश्यक स्थले पुणी तार आउ थरे ताकू आमे प्रवर्तन करिवु।